हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल ई नॉलेज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि अपने खुद के टीवी को रिपेयर कैसे करें। दोस्तों, अगर आपके टीवी में नो साउंड है, नो पिक्चर है, अगर आपका टीवी स्टैंड बाई में है, डेड टीवी हो गया है आपका, अगर रिमोट काम नहीं कर रहा है, तो हम आपको इस वीडियो में यही टिप्स बताने वाले हैं कि अपने टीवी को खुद रिपेयर कैसे करें। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि इसका फ़ायदा जो है हमारे और दोस्त भी ले सकें। आप देख सकते हो कि अगर आपके टीवी में कोई साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो उस साउंड की प्रॉब्लम को हमने कैसे सॉल्व करना है। दोस्तों, अगर पिक्चर के रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ रही है तो वो पिक्चर आपने कैसे चेक करना है कि हमारी जो टीवी की पिक्चर जो खराब आ रही है उसका कारण क्या हो सकता है। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको यही चीज बताऊंगा कि जब आपको पिक्चर और साउंड के रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आती है तो एक पेन ड्राइव में कोई अच्छी सी वीडियो, कोई सॉन्ग वगैरह या कोई मूवी वगैरह डालें। उस मूवी को आप अपनी एलईडी पे चला के देखें। अगर वो यूएसबी के थ्रू वीडियो और ऑडियो आपको सही मिल रही है, फिर आपको जो आपने उसके साथ सोर्स कनेक्ट किया हुआ है उस सोर्स को चेक करवाना पड़ेगा। या तो दोस्तों उसमें ऑडियो वीडियो वायर खराब हो सकती है या फिर आपका सेट टॉप बॉक्स खराब हो सकता है। अब सेकंड बात करते हैं दोस्तों कि अगर सपोज करो कि आपके टीवी की साउंड नहीं आ रही है और पिक्चर आ रही है तो उस केस में हमने क्या करना है। दोस्तों, मैं आपको ये जो वीडियो देख रहे हो आप अपने टीवी पे, इस पे ये देखो वीडियो को मैंने ये प्ले करके देखा है। इसमें साउंड किया है, मैंने साउंड बढ़ाया। ये देखो 36, 38, 39 तक मैंने इसकी साउंड बढ़ाया, लेकिन इसकी साउंड नहीं आ रही है और एक एक्स्ट्रा सी आवाज शुरू हो गई है आने। अगर मैं इसके पास से अगर देखता हूँ तो बहुत कम साउंड आ रही है। इस केस में आप अपने टीवी को खुद से रिपेयर कर सकते हो। दोस्तों, इस केस में आपने क्या करना है, जैसे मैंने अभी इसके साथ पेन ड्राइव लगाया है तो अभी मैंने पेन ड्राइव को ओके करके मैं देखता हूँ कि मेरे टीवी में प्रॉब्लम है या फिर मेरे सेट टॉप बॉक्स में प्रॉब्लम है या फिर मेरी कोई वायर में कोई खराबी है। तो अभी मैं ये वीडियो सेलेक्ट किया। ये देखिए दोस्तों, इसमें पिक्चर भी आ रही है और साउंड भी आ रही है। वॉल्यूम मुझे कम करना पड़ रहा है, इस पे वॉल्यूम मैंने 38 तक कर दिया था। इसमें वॉल्यूम अगर आप देखोगे तो मैंने 16 पे किया हुआ है। ठीक है, तो इससे दोस्तों हमें ये पता चल जाता है कि हमारा टीवी जो है बिल्कुल ठीक है। हमने जो सोर्स इसके साथ कनेक्ट किया हुआ है कहीं ना कहीं वहां पे कोई गड़बड़ है। अब देखते हैं कि उसमें कहां से प्रॉब्लम हो सकता है। तो दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले आप क्या करें, जो आपने सेट टॉप बॉक्स लगाया हुआ है उस सेट टॉप बॉक्स के साथ देखे 3 वायर लगी होती हैं, व्हाइट कलर, रेड कलर और येलो कलर की। मैं आपको पिक्चर में दिखा रहा हूँ, ये ऐसी वायर्स होती हैं। इन वायर्स को आपने चेंज करके देखना है दोस्तों। इन वायर को चेंज करना है। जैसे आप देखोगे व्हाइट की जगह व्हाइट लगाना है, रेड की जगह रेड लगाना है। ये देखिए दोस्तों, अभी मेरे पास जो ऑडियो वीडियो वायर लगी हुई है, ये देखिए ये ऑडियो वीडियो वायर खराब है। इसकी वजह से देखो कितनी पिक्चर खराब आ रही है। ये देखो कुछ नहीं कर रहा हूँ, इसको हल्का सा हिला रहा हूँ और देखो पिक्चर कितनी खराब आ रही है। और अगर मैं ये देखो एक वायर मैंने उतारी, ये व्हाइट, रेड और येलो वायर होती है। जो येलो वायर होती है वो वीडियो के लिए होती है, व्हाइट और रेड ऑडियो की होती है। तो अभी मैंने एक वायर उतारी है तो पिक्चर चला गया है, जबकि ये पिक्चर नहीं जाना चाहिए। अगर पिक्चर चला जाता है तो आपकी ऑडियो वायर खराब है। तो अभी मैं इसको लगाया तो इसकी वायर खराब हो गई, यानी कि मेरी जो ऑडियो वाली वायर्स हैं ये व्हाइट और रेड ये खराब हैं। इनको अगर मैं चेंज कर दूंगा तो मेरी टीवी की में साउंड आना शुरू हो जाएगा। कभी कभी ये नो पिक्चर भी शो करेगा दोस्तों। अगर ये भी प्रॉब्लम आ रही है तब भी आपको ऑडियो वीडियो वायर ही खराब मिलेगा। या फिर दोस्तों, अगर आप टीवी की बैक साइड पे देखोगे, व्हाइट की जगह पे व्हाइट, रेड की जगह पे रेड और येलो की जगह पे येलो वायर लगानी है, तभी इस पे साउंड प्रॉपर मिलेगा। दोस्तों, बात करते हैं हम कि अगर हमारे टीवी का रिमोट नहीं काम कर रहा है उस केस में हमने क्या करना होता है। उसमें सबसे पहले दोस्तों आपने क्या करना है, अपने मोबाइल का कैमरा ऑन करना है। अपने मोबाइल का कैमरा ऑन करके, जैसे कि मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ, ये देखिए ये मेरे पास मोबाइल है और मैंने यहाँ पे अपने मोबाइल का कैमरा ऑन किया है। और ये जो बटन है, ये बटन मैं ऐसे जैसे आपको दिखा रहा हूँ ऐसे चेक करें प्रेस करके। यहाँ पे लाइट ब्लिंक करेगी। अगर यहाँ पे लाइट ब्लिंक कर रही है इसका मतलब ये है कि हमारा रिमोट जो है 100% वर्किंग कर रहा है। अगर ये लाइट इसके अंदर ब्लिंक नहीं करती है तो हमारा रिमोट खराब है। इसके लिए हमने दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले इसकी जो बैटरी है बैटरी को चेंज करना है। बैटरी दोस्तों अच्छी कंपनी की लगाएं, अल्कालाइन के सेल लगाएं, कोई हल्की कंपनी का सेल ना लगाएं। उसमें आपके यहाँ मनी वेस्ट होती है और साथ में आपका रिमोट भी खराब हो जाता है। इसलिए अगर आपने सेल भी यूज करने हैं, अच्छी कंपनी का सेल यूज करने हैं। नेक्स्ट दोस्तों बात करने वाले हैं, अगर आपका टीवी डेड हो जाता है तो उस केस में आपने क्या करना है। दोस्तों, अगर आपका टीवी ऑन नहीं हो रहा है, आपका टीवी पे यहाँ पे साइड पे लाइट आ रही है लेकिन आपका टीवी ऑन नहीं हो रहा है, रिमोट से बटन प्रेस करके देखेंगे लेकिन आपका टीवी ऑन नहीं हुआ है, आपका रिमोट भी बिल्कुल सही है, तो यहाँ पे आप देखोगे हर एक टीवी के नीचे स्विच लगे होते हैं। यहाँ पे जैसे देखोगे
डेनेक्स के नीचे मेन्यू पावर लिखा हुआ है, आप इस बटन को प्रेस करें, हल्का सा प्रेस करना है आपने, ज्यादा जोर से नहीं प्रेस करना है, तो टीवी आपका ऑन हो जाएगा। दोस्तों अगर आपका टीवी फिर भी ऑन नहीं हो रहा है तो आप जिस कंपनी का टीवी है उस कंपनी के कस्टमर केयर पे कॉल करें और एक्सपर्ट इंजीनियर से ही टीवी को चेक करवाएं। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं कि अगर वहां पे साइड पे आपके टीवी में पावर भी नहीं आ रहा है तो उस केस में दोस्तों हमने क्या करना होता है। उस केस में दोस्तों आपने सबसे पहले जो प्लग लगा हुआ है, जहाँ पे आपने सॉकेट लगाई हुई है, वहां पे कोई और चीज लगा के देखें। जैसे आप जो सेटअप बॉक्स चल रहा है तो सेटअप बॉक्स की पावर देख लें, वहां पे लाइट आ रही है या नहीं आ रही है। अदरवाइज कोई एक्सटेंशन लेकर वहां पे किसी और प्लग से करंट देकर अपने टीवी को ऑन करके देखें। सो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।